इतना गप है ये सब है, फिर भी तू सिगरेट क्यों पी रहा है? तुझे नहीं मालूम है चक्कर क्या होता है? ये अपना जो स्मोक होता है ना, तो स्मोक के अंदर क्या होता है कि मॉलिक्यूल्स होते हैं। जो कफ होता है ना उसके अंदर वो मिल जाता है वो इलेक्ट्रॉन जब मॉलिक्यूल से मिलते हैं, नेगेटिव पॉजिटिव, तो जब ये दोनों मिलते हैं ना तो वेपराइज हो जाते हैं। तो जितना भी कफ है तो धुएं से सब मिलके अपने पास से उड़ जाता है। नया साइंस इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल मिलते हैं, निगेटिव पॉजिटिव एनर्जी वेपराइज, देखो साइंस। स्मोक के अंदर होता है कार्बन मोनोऑक्साइड। मोनो क्या करता है, जितना भी अपना कफ होता है ना उसके साथ मिलकर सारे कफ को इकट्ठा करता है और धुएं के साथ उड़ा कर ले जाता है। तो इसलिए मैं सिगरेट पीता हूँ रे, जब मेरे को कफ होता है। तो इंटरनल क्लीनिंग जरूरी है। बाहर की कोई गोली खा के क्लीनिंग करो कोई मतलब नहीं।